दोस्तों, अगर आपको खांसी आती है जब आप लेटते हैं उस वक्त में, अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आपको मैं 3 ऐसी दवाएं बताता हूं जो कि आपके इस चीज़ को बिल्कुल ठीक कर देगी। पहली दवा है ड्रोसेरा। ड्रोसेरा 200 पावर की सिर्फ एक खुराक लेनी है अगर आपको लेटते वक्त में खांसी आती है। दूसरी दवा है र्यूमैक्स। र्यूमैक्स 200 पावर की सुबह दोपहर शाम आपने लेना है। और तीसरी दवा है काली बाइक्रोम। ये 3 दवाएं अगर आपको लेटने पे खांसी बढ़ जाती है तो अगर आप इसको लेते हैं, इसका सेवन करते हैं, तो आप देखेंगे कुछ ही दिनों के अंदर में आपको खांसी में आराम मिलना शुरू हो जाएगा। थैंक यू दोस्तों, ये जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब जरूर करिएगा।